तो गैस वेलकम बैक इन माई न्यू वीडियो। तो गैस आज हम लोग करने वाले हैं, ये देख सकते हो बॉक्स जो कि मैं फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया। तो इसमें क्या है वो भी बताऊंगा। तो गैस काफ़ी दिनों से मैं इस माइक से जो है वीडियो बना रहा हूँ। ये जो है बोया का BY-M1 माइक है, तो इसका भी परफॉर्मेंस आप लोग देख सकते हो इस वीडियो में। और अभी जो है हम लोग इसको करने वाले अनबॉक्सिंग और इसका जो है माइक टेस्ट करेंगे। और कल जो है इसको पब्लिक प्लेस में भी लेके जाएंगे और अच्छा से जो माइक टेस्ट करेंगे। कल मेला भी घूमने जाएंगे, तो उसका ये ब्लॉग आने वाला है फटा जल्दी। तो दिवाली का ब्लॉग आने नहीं चाहिए क्योंकि घर में थोड़ा सा दिक्कत था, मम्मी की जो है तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब था। तो चलो पहले जो इसको खोलते हैं और देखते। तो देख सकते हो इसका जो अभी हम लोग आप लोग का जो है सामने जो है इसका सील खोले, क्योंकि इसको जो है मैं खोला नहीं था अभी। ये देख सकते हो गाइस ये क्या है। तो इस डब्बा का तो हम लोग जो है फाड़ दिए, फेंक दिए हैं और इसको जो अभी हम लोग खोलने वाले हैं। तो चलो इसको खोलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं कि इसका अंदर जो है कैसा कैसा जो है माइक निकलता है, क्योंकि इसको जो है मैं फर्स्ट टाइम खोल रहा हूँ आप लोग का सामने। और ये जो है मैं दिवाली ऑफर में लिया हूँ, फ्लिपकार्ट से परचेज किया हूँ। तो वैसे देख सकते हो इसको जो खोल के साइड में रख देता हूँ और एक सिली भी था, इसको भी साइड में रखता हूँ। और गैस इसको जो मैं खोला उल्टा खोल दिया और कुछ देख सकते हो बोया का कुछ इधर में ऊर्जा फुर्जा दिया है। तो इसको भी हम लोग रखते हैं साइड में। और गैस ये देख सकते हो जो कि मेन चीज़ यही है, इसी से जो है आपका साउंड जो है क्लियर होता है। लेकिन इसका साउंड जो है कितना क्लियर होता है वो जो है मैं आप लोग को लाइव टेस्ट करके दिखाऊंगा अभी ही। और मैं काफ़ी सारा वीडियो में देखा कि ये माइक के बारे में काफ़ी अच्छा लोग सब कमेंट कर रहे थे और बता रहे थे काफ़ी अच्छा है ये वाला माइक। तो ये वाला माइक कितना ज़्यादा अच्छा है ना। तो इस ये वाला माइक जो है मैं फाइनली परचेज़ कर चुका हूँ फ्लिपकार्ट से। और ये वाला माइक लेने का एक ही कारण था क्योंकि इसका जो है वायर बहुत ज़्यादा बड़ा था। तो ये सब जगह तो पब्लिक प्लेस में काम में आता नहीं है और पब्लिक प्लेस में वायर तार बहुत ज़्यादा रहता है, तो भीतर में ढुकाने से मतलब थोड़ा अनकम्फर्टेबल फील होता है। तो इसलिए जो मैं ये वाला माइक लिया और बाकी देखते इसमें क्या क्या है। तो वैसे ये देख सकते हो इसमें जो एक लगाने के लिए जैक नीचे में दिया हुआ है और जैक तो यहाँ है, ये जो नीचे मतलब इसका यहाँ लगेगा स्टैंड में। और ये दो वायर जो कि एक यहाँ लगेगा और एक लगेगा मोबाइल में। और उसका साथ जो है देख सकते हो बोया का एक खाप भी दे दिया है, जो कि इसको जो आप लोग इसके अंदर जो ढुका के रख सकते हो ऐसे करके और इसे पैक करके रख दो कहीं भी। और तो चलो इसको जो है हम लोग फाइनली जो है देख सकते हो पूरा इंस्पॉन्स एकदम मज़े आ जा रहा है इसको। तो चलो इसको जो है हम लोग अभी टेस्ट करके देखते हैं इसका जो है साउंड क्वालिटी कैसा आता है। मैंने जो परचेस कर लिया है लेकिन साउंड क्वालिटी आप लोग को दिखाना जरूरी है। तो चलो दिखाते हैं कैसा है साउंड क्वालिटी। तो इसको पहले जो है खोल देते हैं, खोलते हैं ब्राउन बार और पान। तो ऐसे अभी जो है माइक जो है मैं पूरा खोल दिया हूँ माइक। और अभी जो है इसको जो है हम लोग लगाने वाले आप लोग का सामने सेट करने वाले, लाइव सेट करने वाले। वीडियो थोड़ा भी नहीं काटूंगा और जैसा वीडियो बनाऊंगा वैसा ही मैं डाल दूंगा। ये देख सकते हो ये जो है गैस इसके अंदर जाएगा और ये भाई लगा। और गैस ये लग गया और इसको पकड़ेगा कोई। हेलो हेलो गाइस, हेलो वेलकम बैक इन माय न्यू ब्लॉग। ब्लॉग शूट कर रहे क्या? ब्लॉग शूट में हेलो गाइस वेलकम बैक इन माय न्यू वीडियो। तो गाइस ये मेरा एक जो है न्यू वीडियो जो कि मैं बना रहा था, जो कि बोया भाई क्या बोलता है माइक का नाम क्या है इसका, हाँ बोया MM1 माइक, जो कि शॉर्ट गन माइक है। और इसका जो हम परफॉर्मेंस चेक करने वाले थे और फाइनली जो है अभी इसी माइक से जो है चेक कर रहे परफॉर्मेंस। आप लोग कैमरा में देख ही सक रहे हो ये माइक जो है मेरा एक भाई पकड़ के हाथ में। और इस माइक का जो पिक्चर मतलब साउंड क्वालिटी कैसा आ रहा है आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और मैं जो है बोया भाई M1 माइक का जो है साउंड क्वालिटी था इसका आगे वो कैसा आ रहा था वो भी एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना। ये माइक जो है मेरा से कुछ मतलब दूरी में है और इसका साउंड क्वालिटी कैसा आ रहा है
और मोबाइल को भाई थोड़ा पीछे लेके जाओ और देखते इसका साउंड क्वालिटी जो कैसा आता है नहीं आता है। तो ज़्यादा दूर में जाने से जो इसका नॉइज़ टान सकता है या टान नहीं सकता है। तो मेरा भाई जो है अभी बहुत ज़्यादा दूर चला गया, कम से कम 3 फीट ना 3 फुट दूर चला गया है। और अभी इसका साउंड आप लोग देख सकते हो कैसा आ रहा है नहीं आ रहा है, मुझे कोई अंदाज़ा नहीं है। और आगे भी कैसा है उसका भी मेरा कोई अंदाज़ा नहीं है। मैं भी वीडियो देखूंगा उसके बाद ही मालूम चलेगा कि साउंड क्वालिटी कैसा आ रहा है। सामने आ जाए थोड़ा, तो अभी जो सामने आया कम से कम 1 फीट सामने, 1 फीट दूर से साउंड क्वालिटी हो रहा है। और पहले कैसा साउंड क्वालिटी था और अभी कैसा साउंड क्वालिटी था आप लोग खुद कमेंट करके बताना। और वीडियो कैसा लगा नहीं लगा वो भी कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये माइक आप लोग को मतलब कैसा लगा वो भी बताना है। और मुझको जो कैसा लगा नहीं लगा वो मैं बाद में आप लोग को बता दूंगा, क्योंकि ये माइक में 2-3 दिन यूज़ करूँगा, उसका बाद ही बताऊँगा। और ये माइक यूज़ करे बिना मैं नहीं बताऊँगा कि ये माइक अच्छा है ये माइक ख़राब है, क्योंकि ये माइक जो है मेरा यूज़ करने का अभी पहला यूज़ आप लोग के साथ ही कर रहा हूँ, मतलब यही वीडियो में कर रहा हूँ, क्योंकि अनबॉक्सिंग जो अभी किया और अभी खोल के जो है एक वीडियो बना रहा हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक ले बाय। और साउंड क्वालिटी के बारे कैसा लगा बता।